गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वी आर स्टडिंग चैप्टर नंबर 8, स्ट्रक्चर एंड द फंक्शन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म इन प्लांट्स। लास्ट टाइम वी हैव स्टार्टेड योर टॉपिक मॉडिफिकेशन ऑफ द स्टेम। सम प्लांट्स दे परफॉर्म सम स्पेशल फंक्शन, दे आर सेड टू बी योर मॉडिफाइड स्टेम। इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ स्टेम आर दैट दे स्टोर फूड्स, दे प्रोवाइड स्पोर्ट्स and also they manufacture food. On the basis of this, we are having activity number 5. Observe a piece of ginger, study it carefully and give reason why it is not a root but a stem. Since we know that stem that store food and plants like ginger and potato, they remains underground below the soil. Only leaves and flower can seen above the ground. They look like a root, but however these are stem. Why it is stem? Because of they are having nodes, internode and scale leaves. So the answer for this is ginger is stem, not a root, because of its node, internode and scale leaves. Then we are having activity number 6. इसमें आपको क्या करना है, कट अ पीस ऑफ ऑनियन इंटू टू हाफ लाइक दिस, सी दिस स्ट्रक्चर केयरफुली एंड लुक फॉर द लीव्स। ओके, आपने क्या करना है, ऑनियन लेना, उसको टू हाफ में कट करना है और उस स्ट्रक्चर को आपने क्या करना, स्टडी करना है। तो टूडे यू आर हैविंग टू activity, एक्टिविटी नंबर 5 and activity number 6. Very simple activity, you can do it at your home. After that, let's study about leaf. Leaf is the green colored thin, broad and the flat part of the plant. It grows on the shoot at nodes. Younger and smaller leaves are found at the upper part of the stem. Jo younger or small parts hai, न्यू प्लांट्स है दैट ग्रो अपर पार्ट ऑफ द स्टेम, वाइल द ओल्डर वन आर ऑन द लोअर पार्ट ऑफ द स्टेम। अ टिपिकल लीफ हैज बीन एक्सपेंडेड फ्लैट पार्ट कॉल्ड लीफ ब्लेड। यू कैन सी दिस इज द पिक्चर ऑफ लीफ, जहां से अटैच है दिस पार्ट इज सेट टू बी नोड्स। सपोज अनदर लीव इज देयर, देन दिस स्पेसिंग बिटवीन दैम इज सेट टू बी इंटरनोड एंड दिस इज कॉल्ड leaf blade. The outer part is said to be the leaf blade. Outer blade that is said to be the lamina. The leaf is attached to the stem by a short structure called petiole. You can see jahan se leaf attach hai, this portion is said to be a petiole. This is the picture of leaf. This is called leaf blade. This is lamina and these are veins. The leaf is attached to a stem by the short structure that is said to be petiole. It continues through the lamina as the midrib. This is said to be your midrib, which branches out into a fine network called the veins. ये आपके midribs है और ये स्मॉल जो आपकी लाइन्स है, दीज आर सेट टू बी वेन्स। दीज वेन्स हेल्प इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड मटेरियल, ऑल्सो दे प्रोवाइड स्पॉट टू द लेमिना। फूड ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ ये इसको क्या करते हैं, लेमिना को भी स्पॉट करते हैं। ठीक है, आफ्टर दैट व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ लीव, वेरी इंपॉर्टेंट function of leaf. This is the structure of leaf, you can see having leaf blade, veins, petiole, midrib, lamina, etc. First function, it prepares food using carbon dioxide, water and chlorophyll in the presence of sunlight, and this process is said to be photosynthesis. ठीक है, तो ये क्या करते हैं,
सनलाइट की प्रेजेंस में फूड बनाते हैं किसके लिए? पूरे प्लांट के लिए विद द हेल्प ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड क्लोरोफिल. तो दिस प्रोसेस इज सेड टू बी फोटोसिंथेसिस. द प्रोसेस ऑफ मेकिंग फूड विद द हेल्प ऑफ प्लांट इज सेड टू बी फोटोसिंथेसिस. सेकेंड, द सरफेस ऑफ लीव हैव टाइनी पोर्स कॉल्ड स्टोमेटा. ठीक है, लीफ के नीचे छोटे छोटे पोर्स होते हैं, दैट इज सेड टू बी स्टोमेटा. दिस हेल्प इन एक्सचेंज ऑफ गैसेस ड्यूरिंग रेस्पिरेशन. सो दिस स्टोमेटा, दिस इज हैविंग अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन बिकॉज इट हेल्प ड्यूरिंग रेस्पिरेशन इन एक्सचेंज ऑफ गैसेस. सो एक्टिविटी 7, वेरी सिंपल, यू कैन डू इट और पेस्ट इन योर स्क्रैप बुक. फॉर दैट व्हाट यू हैव टू डू, you have to go to a near park or school garden and garden which is surrounding in your place and collect different types of leaves. Like this you can see in the picture, these are the leaves of different plants. Place them between the two sheets of newspaper. Okay, dry them. I put them fix in your scrap book. Also write down the name of the plant for which this leaf belongs to. ठीक है, आपने क्या करना है, आसपास अगर कोई पार्क है वहां पर जाना है या आपके पॉट में ही. ठीक है, घर में गमले लगे होते हैं, फ्लावर पॉट्स होते हैं, उन्हीं में से आपने क्या करना है, राउंड अबाउट 8 to 10 आपने लीव्स को कलेक्ट कर लेना है. ठीक है, और आपने क्या करना है, स्क्रैप बुक जो हमने लगाई हुई है उसमें क्या करना है, आपने इनको पेस्ट कर देना है. चाहे तो आप इनकी आउटर बाउंड्री भी साथ साथ ड्रॉ कर सकते हो. और वन थिंग यू शुड हैव टू रिमेम्बर इज दैट डोंट ट्राई टू फॉरगेट द नेम ऑफ द लीव ऑफ दैट पर्टिक्यूलर प्लांट. ठीक है, ये जरूर लिखना है ये वाला लीव किस प्लांट का है. ठीक है, और फाइनली आपने इसको पुट कर देना है. और आप राइट हैंड साइड लिख सकते हो कि व्हाट इज द फंक्शन ऑफ लीफ. तो इसमें आप बता सकते हो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या करते हैं, व्हाट वी आर डूइंग इन फोटोसिंथेसिस प्रोसेस. कि आप लीफ का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन है, इट प्रिपेयर्स फूड विद द हेल्प ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड क्लोरोफिल बाय यूजिंग सनलाइट. फोटोसिंथेसिस राइट हैंड साइड लिख सकते हो. After that, you can also give the important function of stomata. Since we know that, what do you mean by this stomata? Stomata are the tiny pores below the leaves. एक साइड बड़ी प्लेन होती है और एक साइड थोड़ी सी रफ होती है. आप उसको टच करके देखना, हल्के हल्के छोटे छोटे डॉट्स होते हैं. That tiny pores are called stomata. और ये इनका बहुत important function है. ये क्या करता है, गैसेस को एक्सचेंज करने में हेल्प करता है ड्यूरिंग द रेस्पिरेशन. ठीक है, सो टुडे वी हैड डन 3 एक्टिविटीज. एक्टिविटी नंबर 5, उसमें आपने क्या किया, आपने क्या किया, जिंजर लीफ लिया और ऑब्जर्व किया कि व्हाई इट इज हैविंग दिस, व्हाई इट इज सेड टू बी योर स्टेम नॉट रूट. तो आपने रीजन देना, बिकॉज इट इज हैविंग नोड्स, इंटरनोड एंड स्केल लीव्स. ठीक है, फिर आपने सिंपल 6 एक्टिविटी करनी है. टेक अ पीस ऑफ ऑनियन, कट इट इनटू 2 इक्वल हाफ्स, देन स्टडी इट्स स्ट्रक्चर. आफ्टर दैट यू हैव टू डू 7 एक्टिविटी, वेरी सिंपल एक्टिविटी. इसमें आपने डिफरेंट लीव्स को कलेक्ट करना है, प्लेन शीट पर भी आप इसको लगा सकते हो और अपने स्क्रैप बुक में उसको कवर कर पेस्ट करना है और बताना है कि ये लीव किस वाले प्लांट का है. तो दिस इज ऑल अबाउट टूडे. बिफोर दैट ये डू यू नो भी इम्पॉर्टेंट है, ये भी कर लेते हैं. द पैटर्न ऑफ वेन्स ऑन द लीफ इज कॉल्ड लीफ वेनेशन. इफ दिस इज लाइक अ नेटवर्क ऑन बोथ साइड ऑफ मिडरिब्स, द वेनेशन इज कॉल्ड रेटिकुलेट, एग्जाम्पल पीपल. इफ द लीफ हैव ऑल वेन्स पैरेलल टू ईच अदर, इट इज कॉल्ड पैरेलल वेनेशन. ग्रासेस में जैसे आप देखते हो, ठीक है, ग्रास लीव में क्या है, हैविंग पैरेलल वेनेशन.
पैरेलल वेन है, दैट इज सेट टू बी योर पैरेलल वेनेशन। इसमें आप चेक करते हो पेपर लीफ में, यू कैन सी ऑन बोथ साइड ऑफ मिडरिब, दिस इज कॉल्ड रेटिकुलेट एग्जाम्पल ऑफ पेपर। सो बेटा दिस इज ऑल अबाउट टूडे, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।